हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है बेस्ट हर्बल कफ सिरप फॉर चिल्ड्रन। आज हम कुछ आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में बात करेंगे जो हम छोटे बच्चों को दे सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके मोस्ट कॉमन कॉजेज़ क्या है। जनरली अगर किसी पर्सन को इन्फेक्शन हुआ है कॉमन कोल्ड का और वो बच्चों के कांटेक्ट में आता है तो ड्रॉपलेट की वजह से ये इन्फेक्शन बच्चों में फैलने का खतरा रहता है। इसके जो मोस्ट कॉमन सिम्टम है वो है रनी नोज़, नाक का बहना, गले में दर्द रहना और खांसी वगैरह। इसमें जो मेडिसिन यूज़ की जाती है वो है ज़ील की ड्रॉप, जो 3 साल के अंदर के बच्चों को दी जा सकती है और ये मेडिसिन सेफ़ है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है। ये वासु कंपनी का आता है। इसकी जो कंपोजिशन है वो है वासा, यष्टि मधु, तुलसी और त्रिकटु चूर्ण। उसके जो नेचुरल इंग्रेडिएंट है वो है तुलसी, वसाका और यष्टि मधु, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से फाइट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। दूसरा, एलर्जी को कम करता है। तीसरा, ये सेडेशन नहीं होने देता है बच्चों के अंदर। जनरली अगर आप कोई एलोपैथी मेडिसिन यूज़ करते हैं कॉमन कोल्ड के लिए तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा सेडेशन होता है, लेकिन आयुर्वेदिक मेडिसिन से इस तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। दूसरा, जो रिस्पिरेटरी पैसेजेस है, अगर बच्चे की नाक बंद हो गई है ऐसी कंडीशन में ये नाक को भी खोलता है और इजी ब्रीथिंग में हेल्प करता है। बात करते हैं इसके डोज की, तो बच्चों में 1 से 3 साल तक के 10 से 15 ड्रॉप दिन में 2 से 3 मरतबा आप बच्चों को दे सकते हैं। नेक्स्ट है ज़ील सिरप। अगर किसी बच्चे की उम्र 3 साल से ज़्यादा है तो आप ऐसे बच्चों को ज़ील सिरप दे सकते हैं, जिसका डोज़ है 1 टीस्पून फुल दिन में 2 से 3 मरतबा आप बच्चों को दे सकते हैं। और एडल्ट डोज़ है इसका 2 टीस्पून दिन में 2 से 3 मरतबा एडल्ट्स को दे सकते हैं। ये थी कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन जो कफ एंड कोल्ड में बच्चों को दे सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है और सेफ़ भी है और इजीली आपको फार्मेसी में मिल भी जाता है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको कमेंट्स में लिखकर ज़रूर भेजें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।